फिर मोहब्बत करने चला है तू। जब जब तेरे पास मैं आया एक सुकून मिला, जिसे मैं था ढूंढता आया वो वजूद मिला। टिश्यू पेपर लीजिएगा, टिश्यू पेपर में इस रैम को अच्छी तरह से साफ कीजिएगा। साफ करने के बाद इस रैम को लगा दीजिएगा। देखिए कंप्यूटर स्टार्ट कीजिए, स्मूथली स्टार्ट हो जाएगा।